छींक सभी लोगों को आती है। अगर आपको एक या दो छींक आती है तो यह सामान्य मानी जाती है, लेकिन अगर वही छींक बार बार आने लगे या लगातार छींक आने लगे तो यह एक परेशानी का कारण बन जाता है। बार बार छींक आने से व्यक्ति चिड़चिड़ा हो जाता है। ज्यादा छींक आने के कारण लोगों का सर भी दर्द होने लगता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी छींक आने की समस्या से परेशान हैं तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे छींक क्यों आता है, छींक आने के क्या कारण हैं, छींक आने की समस्या के क्या लक्षण हैं और छींक जैसी समस्या से छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपचार व परहेज। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार छींक आना कई बीमारियों के लक्षण भी हो सकते हैं। छींक द्वारा नाक व गले के अंदर से दूषित पदार्थ बाहर निकलते हैं। यह शरीर को एलर्जी से बचाने की स्वाभाविक प्रक्रिया भी है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बहुत जल्दी छींक आती है तो यह व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी को दर्शाता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि छींक आना क्या है? दोस्तों, नाक में म्यूकस झिल्ली होती है जिससे ऊतक और कोशिकाएं बहुत ही संवेदनशील होती हैं। इसलिए किसी भी प्रकार के बाहरी उत्तेजक वस्तु या तेज गंध के संपर्क में आने से छींक आती है। जब कोई बाहरी कण जैसे धूल आपकी नाक में घुस जाता है तो नाक में गुदगुदी होती है और मस्तिष्क के एक विशेष भाग में संदेश पहुंचता है। इसके बाद मस्तिष्क मांसपेशियों को बाहरी कण को बाहर निकालने के लिए संदेश देता है। इससे छींक आती है। यह कण मुंह और नाक के दरवाजे से तेज रफ्तार से बाहर आते हैं। दोस्तों, छींक आने के कई कारण हैं। नंबर 1, धूल, धुएं एवं तेज गंध के संपर्क में आने से नाक के भीतर की म्यूकस झिल्ली उत्तेजित हो जाती है, जिससे छींक आता है। नंबर 2, प्रदूषण युक्त वातावरण में रहने से। नंबर 3, सर्दी या जुकाम होने पर छींक आती है, क्योंकि सर्दी जुकाम होने पर नाक के अंदर की म्यूकस झिल्ली में सूजन आ जाता है। नंबर 4, एलर्जी से ग्रस्त रोगियों में पराग कणों के कारण संपर्क में आने की वजह से। नंबर 5, किसी दवा के रिएक्शन होने के कारण छींक की समस्या बढ़ जाती है। दोस्तों, इसके अलावा छींक आने की समस्या के क्या क्या लक्षण होते हैं? नंबर 1, आंखों का लाल होना। नंबर 2, नाक से लगातार पानी बहना। नंबर 3, नाक में खुजली होना। नंबर 4, सिर में दर्द एवं भारीपन रहना। नंबर 5, चिड़चिड़ापन होना। दोस्तों, इन सभी के अलावा हम आपको एक खास बात बता दें कि छींक जैसी गंभीर समस्या से छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपचार, परहेज व इसके फायदे। नंबर 1, अदरक से छींक की समस्या का इलाज। दोस्तों, 1 चम्मच अदरक का रस लें, इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करें। यह छींक की समस्या के लिए काफी राहत दिलाएगा व इसके फायदे होंगे। नंबर 2, छींक की समस्या के लिए दालचीनी का प्रयोग। दोस्तों, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पीने से छींक की समस्या के लिए काफी आराम मिलता है और इसके फायदे होते हैं। नंबर 3, लगातार छींक आने पर हींग के फायदे। दोस्तों, लगातार छींक आने पर थोड़ी सी हींग लें और इसकी गंध को सूंघें। यह उपाय आपको बार बार छींक आने की समस्या से काफी राहत दिलाता है और इसके कई फायदे होते हैं। नंबर 4, हल्दी का सेवन भी छींक की समस्या के लिए काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों, हल्दी में एलर्जी से राहत दिलाने की क्षमता होती है। भोजन में हल्दी का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इसके साथ ही दूध में भी हल्दी डालकर पीने से छींक की समस्या के लिए काफी राहत मिलता है।
नंबर 5, छींक की समस्या के लिए मुलेठी का प्रयोग। दोस्तों, मुलेठी के चूर्ण को पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। इसका भाप लें। मुलेठी का प्रयोग छींक की समस्या में काफी लाभदायक साबित होता है। नंबर 6, बार बार छींक आने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए नींबू का भी प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों, 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पीने से काफी फायदा होता है। यह उपाय बार बार छींक आने की समस्या के लिए काफी फायदेमंद होता है। वह इसके बहुत ही लाभ होते हैं। नंबर 7, दोस्तों, अगर बार बार छींक आने की समस्या से आप ज्यादा परेशान हैं तो लहसुन का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, लहसुन की 3 से 4 कली को पीसकर 1 गिलास पानी में उबाल लें। इस पानी को छानकर गुनगुना करके दिन में 2 से 3 बार तक इसका सेवन करें। यह छींक जैसी समस्या से राहत दिलाता है। नंबर 8, छींक जैसी समस्या को दूर करने के लिए मेथी का इस्तेमाल भी काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों, 2 चम्मच मेथी के बीज को पीसकर पानी में उबाल लें और गुनगुने पानी का प्रतिदिन सेवन करें। ऐसा करने से छींक जैसी समस्या में काफी राहत मिलेगा और इसके फायदे होंगे। नंबर 9, लगातार छींक आने की समस्या से निजात पाने के लिए संतरे का उपयोग भी काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों, प्रतिदिन भोजन के बाद 1 गिलास संतरे का जूस पीना काफी फायदेमंद होता है। ऐसा करने से छींक और जुखाम की समस्या से काफी राहत मिलता है। इसके अलावा संतरे में विटामिन सी पाया जाता है, जो रोगों से लड़ने में काफी मदद करता है और स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। दोस्तों, इसके अलावा छींक की समस्या के दौरान आपका खान पान कैसा होना चाहिए? नंबर 1, ताजे फल एवं सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए। नंबर 2, मौसमी फलों का भी पर्याप्त मात्रा में सेवन करना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। सो आई होप यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। दोस्तों, अगर इस वीडियो से जुड़ी आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।